नमस्कार मेरे प्यारे देशवासियों, मैं हूं वेलकम बैक टू अटीसा। मैं हूं निखिल और दोस्तों आज मैं आपको कराने वाला हूं वर्कबुक 9th क्लास की राजस्थान बोर्ड की। तो दोस्तों इसकी शुरुआत हम करने वाले हैं प्री असेसमेंट से। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस प्री असेसमेंट को। जी हाँ दोस्तों, प्री असेसमेंट। तो दोस्तों पहला सवाल है हमारा, दी एवरेज ऑफ द फर्स्ट 5 प्राइम नंबर्स इज। तो आप दोस्तों जानते हैं पहले फर्स्ट 5 प्राइम नंबर कौन कौन से होंगे? 2, 3, 5, 7 एंड 11। ये रहे दोस्तों हमारे फर्स्ट 5 प्राइम नंबर्स। इनका अगर दोस्तों आप एवरेज निकालेंगे तो आपके पास आएगा 2 + 3 + 5 + 7 + 11, ये हो जाएगा 28। 28 डिवाइड बाय नंबर ऑफ टर्म्स 1, 2, 3, 4 एंड 5, ये आ जाएगा आपके पास 5.6। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं 25 नहीं होगा, 28 नहीं होगा, 26 भी नहीं होगा, तो आंसर हो जाएगा नन ऑफ दिस, टी। ठीक है दोस्तों, दूसरा सवाल है द रूल ऑफ डिवीजन बाय 11। तो दोस्तों आपको पता है 11 के डिविजिबिलिटी का रूल, जो भी नंबर जिसको आप चेक कर रहे हो 11 से डिविजिबल होगा या नहीं, उसकी जो ऑड टर्म्स और इवन टर्म्स का जो सम है दोस्तों, उन दोनों का जो डिफरेंस है वो इट शुड बी अ मल्टीपल ऑफ 11 और 0। दोस्तों एग्जाम्पल के थ्रू आप देख सकते हैं, जैसे आप कोई नंबर है 121 लेना है 11 का स्क्वायर, तो 121 को अगर आपको चेक करना है 11 से डिविजिबल होगा या नहीं, आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर ऑड टर्म्स का जो सम है वो है 2, इवन टर्म्स का सम है वो 2 है, वो भी है दोस्तों 2। इन दोनों का डिफरेंस अगर आप देखेंगे दोस्तों तो ये आ गया है 0। जहाँ भी ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी दोस्तों ये वाली, वो नंबर 11 से डिविजिबल होगा। ये दोस्तों तो सेकंड का आंसर भी हो जाएगा हमारे पास डी। अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों। अगला सवाल है द सेट ऑफ परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स इज। दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन से आपको पता लगाना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर 1 में अगर देखें दोस्तों ये भी परफेक्ट स्क्वायर है, ये 1 का स्क्वायर है, ये 2 का स्क्वायर है, ये 3 का स्क्वायर है। तो दोस्तों ये तीनों परफेक्ट स्क्वायर है। दोस्तों ये 3 का स्क्वायर है, ये 4 का स्क्वायर है और ये 6 का स्क्वायर है। दोस्तों ये भी तीनों परफेक्ट स्क्वायर है। दोस्तों ये 1 का स्क्वायर है, ये 9 का स्क्वायर है और ये 11 का स्क्वायर है। तो दोस्तों ये भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स का सेट है। तो इस वाले केस में हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दी अबव। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर भी हो जाएगा डी। आगे चलते हैं दोस्तों, द स्क्वायर ऑफ 111 इज। दोस्तों ऐसे आप इस तरीके से ना देखिए, आपको फाइंड करना है 111 का स्क्वायर, तो आप इसको इजीली कर सकते हैं दोस्तों। आपको करना कुछ नहीं है, इसको 100 + 11 का स्क्वायर लिखिए आप और फिर यहाँ पर लगाइए a + b का होल स्क्वायर वाली प्रॉपर्टी। तो दोस्तों जब आप a + b के होल स्क्वायर की प्रॉपर्टी से इसे खोलेंगे तो आपको मिलेगा 100 का स्क्वायर + 11 का स्क्वायर + 2 × 11 × 100। बहुत ही आसानी से दोस्तों ये होने वाला है। 100 का स्क्वायर हो जाएगा 10,000, 11 का स्क्वायर होने वाला है 121 और ये दोस्तों ये आ जाएगा आपके पास 2200। तो दोस्तों इसका फाइनल आंसर आ जाएगा 10,000 + 2200 हो गया 12,200 और प्लस 121 हो जाएगा 12,321। ठीक है दोस्तों, तो आपका आंसर होने वाला है सी। ठीक है, इसको थोड़ा साफ कर दिया जाए दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सी। आगे चलते हैं द सॉल्यूशन ऑफ 1/2 - 1/3 + 1/6। दोस्तों बहुत ही आसान है। 6 आपको डिनोमिनेटर में ले लेना है कॉमन फैक्टर। देखेंगे 2 × 3 = 6 - 3 × 2 = 6 + 1। तो ये दोस्तों आपके पास आ जाएगा 2/6 यानी कि 1/3। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है द कोएफिशिएंट ऑफ x² इन 6x - 4x² + 5। दोस्तों बहुत इजीली आप देख सकते हैं x² का यहाँ पर कोएफिशिएंट हो जाएगा -4। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर हो गया ए। अगला सवाल है दोस्तों बाय सब्ट्रैक्टिंग y² फ्रॉम -y² विल बी। दोस्तों ध्यान से देखिए, यहाँ पूछा गया है आपको -y² में से y² को सब्ट्रैक्ट करना है दोस्तों, तो आपका आंसर आ जाएगा -2 का y²। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों द सॉल्यूशन ऑफ 8x² + 16x डिवाइड बाय x + 2। बहुत ही आसान है दोस्तों, इसको आप जब सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा 8x² + 16x जो है डिवाइड बाय x + 2। तो दोस्तों यहाँ आपको कुछ भी नहीं करना है, 8x यहाँ से आप कॉमन ले लीजिए, आपके पास आ जाएगा x + 2 अपॉन में x + 2। ये x + 2 से x + 2 कटने वाला है, आपको आंसर मिलने वाला है 8 है। तो यहाँ दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा 8।
अगला सवाल है दोस्तों बी प्लस वन का होल स्क्वायर इज इक्वल टू, बहुत ही आसान है दोस्तों, ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाली प्रॉपर्टी आपको लगाएंगे तो आपको ये आंसर मिलने वाला है जानना, बी स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस 2 × 1 × बी, ये दोस्तों इसका आंसर हो गया पी। अगले सवाल पे चलते दोस्तों 204 का स्क्वायर माइनस 96 का स्क्वायर पूछा है दोस्तों पूछा है 204 का स्क्वायर माइनस 96 का स्क्वायर। तो दोस्तों यहाँ आपको दिख रहा होगा, ये इसको आप मान लीजिए, इसको मान लीजिए 20, तो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर आपको मिल गया। और आप जानते हो दोस्तों ये क्या होता है, ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर ए प्लस बी कर देना है, यहाँ पर ए माइनस बी कर देना है, तो आपको क्या है ना 204 प्लस 96 इंटू 204 माइनस 96, ये आपको मिल जाएगा यहाँ पर 300 इंटू यहाँ पर ये आपको मिल जाएगा 108। बहुत ही इजीली ये मल्टीप्लाई हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर आ जाएगा 3200। तो यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा ए, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, सबट्रैक्टिंग 2 सम हाफ ऑफ अ नंबर गिव्स 13, देन द इक्वेशन इज, दोस्तों डायरेक्ट कोई नंबर है, अगर x इसके हाफ में से आप अगर 2 माइनस करेंगे तो आपको मिलने वाला 13, ये इक्वेशन है दोस्तों, बहुत ही इजी इक्वेशन बन जाएगी आपकी। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ए। अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों, अगला सवाल है हमारा, इफ द रेशियो ऑफ द 3 एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल इज 2:3:5, देन द वैल्यू ऑफ द 3 एंगल्स ऑफ द ट्राइंगल इज। दोस्तों बहुत ही आसान है, कह रहे हैं कोई ट्राइंगल है, इसमें अगर ये 3 एंगल है आपके पास, ए बी और सी, इनका रेशियो अगर 4:3:5 है, तो दोस्तों आप 3 एंगल्स को मान सकते हैं 2x और 3x और 5x, ठीक है दोस्तों। अब आप जानते हैं कि किसी भी ट्राइंगल के तीनों एंगल जो होते हैं इनका सम होता है दोस्तों 180 डिग्री। तो आपको करना कुछ भी नहीं है, आपको करना है इसके लिए शीट 2x प्लस 3x प्लस 5x ये बराबर होना चाहिए 180 के। यहाँ से दोस्तों आप अपने तीनों एंगल फाइंड कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। ये आपके पास आ जाएगा 10x = 180 डिग्री और x आ जाएगा आपके पास 18 डिग्री। आपके पास दोस्तों x की वैल्यू आ चुकी है, आप तीनों एंगल फाइंड करना चाहें तो आपके पास पहला एंगल हो गया 2x = 36 डिग्री, एंगल B आ जाएगा आपके पास 3x यानी 54 डिग्री, ट्रायंगल C आ जाएगा आपके पास 5x यानी कि 5 × 18 यानी कि 90 डिग्री, ठीक है दोस्तों। ये तीनों एंगल आपको मिल चुके हैं 36, 54 और 90 डिग्री। तो यहाँ पर आपका दोस्तों आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, इसका आंसर हो गया अपनी। अगले सवाल पर चलते दोस्तों, इफ अ 15 मीटर लॉन्ग लैडर rests at a distance of 9 meters from the wall and reaches a window of the wall, then the height of the window is। दोस्तों बहुत ही आसान सवाल है, क्या है कि अगर मान लो ये दोस्तों जमीन है और ये एक बिल्डिंग के ऊपर यहाँ पर एक विंडो है दोस्तों, यहाँ तक हमने एक लैडर लगाई है, ठीक है। ये अगर इसको आप विजुअलाइज करके देंगे, ये अगर लैडर है दोस्तों, तो क्या है कि ये जो डिस्टेंस है वो 9 मीटर है, इस लैडर की लेंथ है 15 मीटर और आपको ये लेंथ फाइंड करनी है दोस्तों। बहुत इजीली आप उसको देखेंगे तो आप पाएंगे ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है दोस्तों। यहाँ हमारी लगने वाली है पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार या पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा दोस्तों 9 का स्क्वायर प्लस x का स्क्वायर इक्वल टू 15 का स्क्वायर, या मैं कहूँ x स्क्वायर जो है वो आपको मिल जाएगा 15 का स्क्वायर माइनस 9 का स्क्वायर। तो दोस्तों आपको ये मिल जाएगा, या तो आप इसका a प्लस बी माइनस बी वाली प्रॉपर्टी लगा दें तो 15 + 9 और 15 - 9, तो दोस्तों ये आ जाएगा 24 × 6, ये आ जाएगा दोस्तों x स्क्वायर आ गया आपके पास 6 × 2 × 6 × 2, यहाँ से दोस्तों आपके पास x आ जाएगा 6 × 2 यानी कि 12, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ आपको अपना आंसर मिलने वाला है 12 मीटर, ठीक है, ये आ गया आपके पास C।
अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों, द सम ऑफ ऑल द एक्सटीरियर एंगल्स ऑफ अ पॉलीगन इज, कोई भी पॉलीगन है दोस्तों, मान लीजिए कोई पॉलीगन है, तो आप तो पहली बात ही जानते हैं दोस्तों, इसके जितने भी एक्सटीरियर एंगल्स होंगे, यानी कि ये वाला प्लस ये वाला प्लस यहाँ पर मैं ड्रॉ नहीं कर पा रहा हूँ दोस्तों, लेकिन आप पहली बात ही जानते हैं कि जितने भी एक्सटीरियर एंगल्स का जो सम होता है दोस्तों किसी भी पॉलीगन के, वो 360 डिग्री होता है। ठीक है, ये याद रखने वाली बात है, आप इसे याद रख सकते हैं। इसका आंसर हो गया 3। अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों, इफ द डिफरेंस ऑफ द टू कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स इज 20 डिग्री देन दोज एंगल्स आर। दोस्तों आप जानते हैं कोई भी दो एंगल कॉम्प्लीमेंट्री कब होंगे, जब उन दोनों का सम होगा 90 डिग्री। तो आप मान लीजिए एक एंगल है आपके पास x, तो दूसरा है x + 20, क्योंकि यहाँ पर डिफरेंस 20 डिग्री दे रहा है, और इन दोनों का सम जब आप करेंगे तो ये आना चाहिए आपके पास 90 डिग्री। यहाँ से दोस्तों आपके पास आ जाएगा 2x = 90 - 20 यानी कि 70 डिग्री। और जब आप x को सॉल्व करेंगे 70/2, तो ये आपके पास आ जाएगा 35 डिग्री। तो दोस्तों एक एंगल आपके पास हो गया 35 डिग्री, दूसरा है x + 20 यानी 35 + 20, ये हो जाएगा आपका 55 डिग्री। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आंसर आ गया आपका A। ठीक है दोस्तों, अगले सवाल पे चलते हैं। उससे पहले इसको थोड़ा सा साफ कर लेते हैं दोस्तों, हमारे पास यहाँ पर ज्यादा जगह है नहीं काम करने के लिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, द लेंथ ऑफ द रेक्टेंगुलर शीट इज 14 सेंटीमीटर एंड विड्थ इज 7 सेंटीमीटर। दूसरा एक रेक्टेंगुलर शीट है जहाँ पर हमें इसकी लेंथ दे दी है 14 सेंटीमीटर और उसकी विड्थ दे दी है 7 सेंटीमीटर। ठीक है दोस्तों, A cylinder has been made by bending it both horizontally and vertically। कह रहे हैं दोस्तों इसको आपने दो सिलेंडर्स में बनाया है, एक बार आपने इसकी हाइट रखी है 14, एक बार इसकी हाइट रखी है 7, यानी एक बार आपका सिलेंडर बनाएगा कुछ इस तरीके का, जहाँ पर हाइट होगी आपकी 14 और यहाँ पर ये जो इसका सर्कमफेरेंस है ये हो जाएगा 7, और दूसरा सिलेंडर आपका बनेगा दोस्तों कुछ इस तरीके का, जहाँ पर आपकी हाइट रहने वाली है 7 सेंटीमीटर और ये जो सर्कमफेरेंस है ये रहने वाला है आपके पास 14 सेंटीमीटर। दोस्तों पूछा है द रेशियो ऑफ द वॉल्यूम्स ऑफ बोथ टाइप्स ऑफ सिलेंडर्स इज। दोस्तों इसके लिए शीट को लेते हैं हम। एक सिलेंडर है आपके पास कुछ ऐसा और एक सिलेंडर आपके पास कुछ ऐसा। दोस्तों यहाँ पर 2πr जो है वो है आपका 7 सेंटीमीटर, यहाँ पर h है आपके पास 14 सेंटीमीटर। यहाँ पर दोस्तों आपका हाइट है 7 सेंटीमीटर और जो 2πr है दोस्तों वो आपके पास 14 सेंटीमीटर। मान लीजिए दोस्तों ये ना सिलेंडर नंबर 1, ये सिलेंडर नंबर 2। ठीक है दोस्तों, इसके वॉल्यूम को हम डिनोट करने वाले V1 से और इसके वॉल्यूम को डिनोट करने वाले V2 से। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि अगर आपको इसमें R1 निकालनी है तो वो आ जाएगी आपके पास दोस्तों 7/2π सेंटीमीटर, और ये यहाँ पर R2 आपके आ जाएगी 14/2π सेंटीमीटर। दूसरा यहाँ पर आपका H1 है 14 सेंटीमीटर, यहाँ पर H2 है 7 सेंटीमीटर। और आप दोस्तों जानते हैं वॉल्यूम जो होता है, वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है πr² × h फॉर अ सिलेंडर। एक सिलेंडर के लिए जो वॉल्यूम है वो होता है दोस्तों πr² × h। तो V1 के लिए आपके पास क्या करना है, आपको पाई × R1 का स्क्वायर हो गया आपके पास 7/2π का स्क्वायर इंटू H1 आपके पास हो गई 14। सिमिलरली V2 आपके पास क्या हो जाएगा, पाई × 14/2π का स्क्वायर R2 × H2 आपके पास 7। ठीक है दोस्तों, आपको इन दोनों का रेशियो पूछा है आपसे, तो आपको क्या कर देना है, पाई से यहाँ पाई गया, 2π के स्क्वायर से 2π का स्क्वायर गया, यहाँ आपके पास बचा 7 का स्क्वायर × 14 और ये आपके पास बचा 14 का स्क्वायर × 7, यानी ये हो गया आपके पास 7 × 7 × 14 और ये हो गया आपके पास 14 × 14 × 7। दोस्तों 14 से 14 गया, एक 7 से 7 गया, आपके पास रेशियो हो गया 7/14, या यूँ तो 1:2। ठीक है दोस्तों, या तो 1:2 या 2:1, जिस भी ऑर्डर में पूछा हो उस ऑर्डर में हम रेशियो बता देंगे। तो दोस्तों यहाँ ऑप्शन में आप देख सकते हैं 2:1 दे रखा है, यही हो गया आपका आंसर। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा C। अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों।
अगला सवाल कह रहा है इफ x प्लस वाई प्लस जेड इक्वल टू 0 देन एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जेड क्यूब इज इक्वल टू व्हाट। दोस्तों इसके लिए हम शीट खोल लेते हैं। तो x क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जेड क्यूब माइनस का टी एक्स वाई जेड जो होता है वो दोस्तों होता है x प्लस वाई प्लस जेड मल्टीप्लाई बाय एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर माइनस एक्स वाई माइनस वाई जेड माइनस एक्स जेड। दोस्तों ये प्रॉपर्टी आप अर्लियर क्लास में पढ़ चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों कहा है कि अगर x प्लस वाई प्लस जेड अगर 0 है तो एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जेड क्यूब जो है वो क्या होगा। तो बहुत इजीली आप इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो आपको मिलने वाला है एक्स प्लस वाई प्लस जेड 0 रखते ही आपका राइट हैंड साइड वाला पूरा एक्सप्रेशन 0 हो जाएगा, क्योंकि किसी भी नंबर को 0 से मल्टीप्लाई करते हैं दोस्तों आंसर में हमेशा हमको 0 ही मिलता है। यहाँ से आप देखेंगे दोस्तों आपको मिल जाएगा एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जेड क्यूब माइनस 3xyz इक्वल टू 0 एंड हेंस एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जेड क्यूब जो है वो हो जाएगा 3xyz के बराबर। ठीक है दोस्तों, बहुत ही आसान है ये। यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा बी 3xyz। ठीक है दोस्तों, अगला सवाल है द फॉलोइंग इज रैशनल नंबर्स। पूछा है दोस्तों कौन कौन से इसमें रैशनल नंबर है। यहाँ हम देख सकते हैं दोस्तों p बाई क्यू की फॉर्म में है, जहाँ पर p भी इंटीजर है q भी इंटीजर है, तो ये एक रैशनल नंबर है। ये दोस्तों एक रैशनल नंबर है, ये पाई एक रैशनल है। और दोस्तों चौथा ऑप्शन है बोथ बी एंड बी आर करेक्ट। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, केवल पाई भी यहाँ पर एक रैशनल नंबर है, तो हमारा आंसर यहाँ पर हो जाएगा उत्तर ऑप्शन 3। अगला सवाल है इफ टू एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल आर 80 डिग्री एंड 60 डिग्री देन द थर्ड एंगल ऑफ द ट्राइंगल इज। दोस्तों इससे पहले हम ये सवाल कर चुके हैं, सवाल नंबर 12। आपको पता है तीनों एंगल्स का सम किसी भी ट्राइंगल का 180 डिग्री होता है। दोस्तों यहाँ पर हमें दो एंगल दे रखे हैं ऑलरेडी, 80 डिग्री एंड 60 डिग्री। तीसरा एंगल दोस्तों बहुत इजीली आप निकाल सकते हैं। आपको करना क्या है, दोनों का सम जो है वो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास 140 डिग्री। आपको करना क्या है, तीसरे एंगल दिए 180 में से 140 माइनस कर दीजिए, तीसरा एंगल आ जाएगा आपके पास 40 डिग्री। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर हो गया बी। और आखिरी सवाल है दोस्तों हमारा हाउ मेनी टाइप्स ऑफ क्लास इंटरवल्स आर देयर। दोस्तों आप पढ़ चुके हैं अपनी पुरानी क्लासेस में, क्लास इंटरवल दोस्तों दो टाइप के होते हैं, एक होता है इंक्लूसिव क्लास इंटरवल और एक होता है एक्सक्लूसिव क्लास इंटरवल। ठीक है दोस्तों, क्लास इंटरवल्स की और डिटेल में बात हम दोस्तों इसके आने वाले चैप्टर में करेंगे। अभी के लिए आप ध्यान रखिए कि क्लास इंटरवल्स दो तरह के होते हैं, इंक्लूसिव और एक्सक्लूसिव। ठीक है दोस्तों, यहाँ हमारा आंसर हो गया टी। ठीक है दोस्तों, तो ये भी कहानी आज के दोस्तों फ्री असेसमेंट हम कर चुके हैं। दोस्तों आगे बढ़ेंगे हम नंबर सिस्टम्स और उसके आगे वर्कबुक करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।